एक ऐसा पुल जो पूरी तरह रहस्य से घिरा हुआ है। आखिर क्यों होता है यहाँ ऐसा? इस पुल की क्या वजह है कि यहाँ आए दिन कुत्तों की मौत की घटनाएं सुनने को मिलती हैं? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। स्कॉटलैंड में डाबर्टन के पास मिल्टन नाम का एक गांव में एक पुल है जिसे लोग मौत का पुल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पिछले 160 सालों से कुत्तों की आत्महत्या की रहस्यमय घटनाएं देखी जा रही हैं। इस ब्रिज का नाम ओवर टाउन ब्रिज है, जिसे 1895 में बनाकर तैयार किया गया था। अब तक लगभग 600 कुत्ते यहाँ से कूदकर अपनी जान दे चुके हैं। दोस्तों, इसके पीछे की कोई खास वजह तो अभी नहीं पता चली है।